بسم الله الرحمن الرحيم به نستعين صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين باب في الإنفاق في وجوه الخير قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وقال تعالى وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم وعن أبي ذر رضي الله عنه قال انتهيت إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو جالس في ظل الكعبة فلما رآني قال هم الأخصلون ورب الكعبة قال فجئت حتى جلست فلم أتقاض أن قمت فقلت يا رسول الله فداك أبي وأمي من هم قال هم الأكثرون أموالا إلا من قال هكذا وهكذا من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله وقليل ما هم وقال صلى الله عليه وسلم لا حسد إلا في اثنتين رجل أتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق ورجل أتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها یہ باب ہے خیر کے راستوں میں خرچ کرنے کا. دنیا کی حقیقت جب انسان کے سمجھ میں آ جاتی ہے اور آخرت کا یقین دل میں آتا ہے تو خرچ کرنا بڑا آسان ہو جاتا ہے. تو کہتے ہیں کہ وہ دولت کو ہاتھ کا میل سمجھتا ہے اور یقین اس کے اندر یہ پیدا ہو جاتا ہے کہ دنیا کی زندگی چند روزہ ہے اور اس دولت کے ذریعے سے ایک معتدل زندگی سکون سے گزر جائے تو یہ بہت ہے. لیکن اصل یہ ہے کہ اس کا جو اصل جو فائدہ آخرت میں ہو سکتا ہے وہ فائدہ زیادہ سے زیادہ اٹھایا جائے اور اس کی بہتر سے بہتر شکلیں تلاش کی جائیں. دولت اور مال یہ بری چیز نہیں ہے, بلکہ عجیب بات ہے کہ قرآن مجید میں اس کو خیر کہا گیا. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ جو آیت ہے کہ وہ مال کی محبت میں بہت بڑھا ہوا ہے انسان, تو الخیر کا لفظ استعمال ہوا مال کے لیے دولت کے لیے, تو یہ چیز فی نفسی ہی بری نہیں ہے. لیکن اس کو ہم برا بنا لیتے ہیں. یہ کھانا ہے, کھانا اچھی چیز ہے, یہ بری چیز تو نہیں. مزیدار کھانے ہیں آپ کے سامنے رکھے ہیں, آپ کھا لیجیے, ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ اس کو روک کے رکھیں گے اور فریج میں نہیں رکھیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ پھر وہ کھانا سڑ جائے. اب وہ چیز بری ہو گئی. فی نفسی ہی کیسی تھی؟ اچھی تھی. لیکن جب اس کو روک کے رکھا گیا تو اب وہ بری ہو گئی. اب کیا کریں گے؟ اس کو کہیں لے جا کے پھینک دیں گے, کوئی جانور کھا لے, کھا نہیں سکتا آدمی, کھائے گا تو بیمار ہو جائے گا. اسی طرح مال و دولت فی نفسی ہی برے نہیں ہیں, لیکن اس کی حرص بری ہے. اس کو سینت سینت کے رکھنا اچھی چیز نہیں ہے. اللہ نے دولت کیوں دی ہے؟ اس لیے تاکہ اللہ کے ضرورت مند بندوں میں اور خیر کے کاموں میں اس کو لٹایا جائے, خرچ کیا جائے. اور حدیث جو آگے آ رہی ہے اس کے الفاظ سے معلوم ہوتا ہے کہ گویا کہ لٹانا ہے, عام خرچ کرنا نہیں.
فَسَلَّتَهُ عَلَى هَلَكَتِهِ فِي الْحَقِّ اللہ تعالیٰ نے کسی کو دولت دی ہے, کسی کو علم دیا ہے, اور پھر اللہ نے توفیق دی کہ وہ علم کو تقسیم کرتا ہے, وہ دوسروں کو فائدہ پہنچاتا ہے, دولت کو تقسیم کرتا ہے, دوسروں کو فائدہ پہنچاتا ہے, تو وہ قابل رشک ہے اور شدید رشک کے قابل, اس لیے کہ حدیث میں اس کے لیے حسد کا استعمال ہوا, لا حسد الا فی اثنتین, آگے حدیث پڑھی گئی. دو طرح کے لوگ ہیں جن میں حسد کیا جا سکتا ہے. حسد کیا جا سکتا ہے, اس کا کیا مطلب؟ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ جس کو اللہ نے نعمت دی ہے اس کی نعمت کے چھیننے کی تمنا کریں, یہ جائز نہیں ہے. یہاں حسد کا مفہوم یہ ہے کہ آپ شدید تمنا کریں, دل میں ایک شوق پیدا ہو کہ اللہ ہمیں بھی توفیق دے, ہمیں علم دے تو ہم بھی اللہ کے راستے میں لوگوں کو فائدہ پہنچائیں, لوگوں کو دیں, اور ہمیں بھی اللہ اگر دولت دے تو ہم اللہ کے راستے میں اس کو خرچ کریں. تو یہ تو اللہ کی نعمت ہے, لیکن نعمت جب ہے کہ جب اس کو نعمت سمجھ کر استعمال کیا جائے, صحیح استعمال کیا جائے, اور اگر اس کا بیجا استعمال کیا جائے تو مصیبت, وہی انسان کا بیڑا غرق کرنے والی چیز. اور چونکہ عام طور پر جن لوگوں کے پاس دولت آتی ہے وہ مسائل لاتی ہے, وہ عجیب اس کے اندر اللہ نے کشش رکھی ہے کہ وہ دولت دل میں داخل ہو جاتی, دل کے اندر ایک کشش پیدا ہو جاتی, اور پھر آدمی کہیں کسی حد پر نہیں رہتا, وہ بڑھتا چلا جاتا ہے, اور بڑھتا چلا جاتا ہے صرف حصول میں, اور اپنے تعیشات میں اس کا استعمال کرتا ہے. تو ظاہر ہے کہ یہ چیز ایسی ہے جو اس کے لیے مصیبت بن جاتی ہے. اور ایسے ہی لوگوں کے بارے میں ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی, آپ کعبے کے سائے میں تشریف فرما تھے, حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں مجھے دیکھا, آپ نے فرمایا کہ ہم الاخسرون ورب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم وہی لوگ نقصان اٹھائیں گے. فرماتے ہیں کہ میں آیا بیٹھ گیا, اور تھوڑی دیر ہی بیٹھا تھا کہ بس ایک دم میں اٹھا, اور میں نے دریافت کیا کہ اللہ کے رسول میرے ماں باپ قربان ہو آپ پر, یہ کون لوگ ہیں جن کے بارے میں آپ نے یہ فرمایا کہ وہ نقصان ہی اٹھائیں گے؟ تو آپ نے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس بہت دولت ہے, مال و دولت والے لوگ ہیں, ہاں سوائے ان لوگوں کے جو ایسے دیں ایسے دیں ایسے دیں, یعنی دائیں دیں بائیں دیں, سامنے سے دیں پیچھے سے دیں, فقلیل امام, اور ایسے لوگ بہت کم ہوتے ہیں. دولت جکڑ دیتی ہے, اکثر آپ دیکھیں گے دولت مندوں سے پیسہ نہیں نکلتا, کہتے ہیں چمڑی جائے دمڑی نہ جائے, یعنی ایسی ان کے اندر حرص پیدا ہو جاتی ہے کہ ایک کے بعد دو, دو کے بعد تین, تین کے بعد چار. اس کے اندر کچھ خصوصیت ہے دولت میں, یہاں تک کہ علماء اور اصحاب دین بھی اس چکر میں کبھی کبھی پڑ جاتے ہیں. بعض لوگوں سے کہا گیا بھائی تم نے دین کا علم حاصل کیا, اب تمہیں دین کا کام کرنا چاہیے, تو کہنے لگے کہ ہاں تھوڑا سا کما لیں پھر کریں گے. اب کمانے کے لیے کوئی سعودی عرب چلا گیا, کوئی دبئی چلا گیا, ٹھیک ہے کوئی حرام کام تو نہیں کیا, لیکن نتیجہ یہ نکلا کہ کمبل نے پکڑ لیا. اب اس کے بعد توفیق ہی نہیں ہوتی کہ آ کر دین کا کام بھی کریں, دولت سے چھٹی کہاں ملتی. آدمی سوچتا ہے 10 لاکھ ہو جائیں گے تو کریں گے, جب 10 ہو جاتے ہیں سوچتا ہے کہ 20 ہو جائیں گے تو زیادہ بہتر رہے گا, اور پھر یہ ایسا ہیر پھیر چلتا ہے کہ چلتا ہی رہتا ہے, وہ ختم نہیں ہوتا. ہم نے جو مثال دی کمبل پکڑ لیتا ہے, وہ مشہور قصہ ہے لطیفہ, کہ دریا بڑھا ہوا تھا, دو دوست کنارے کھڑے ہوئے تھے, تو دیکھا کہ ایک سیاہ کمبل بہا چلا جا رہا ہے, روئیں نظر آئے کمبل کے, تو اس نے کہا یار چلو اٹھا لائیں خوش کر لیں گے کام آئے گا. دوسرا بولا بھیا میرے بس کا نہیں تم جاؤ,
अब वो उसने माहिर था तैराकी में, कूद गया। अब जाके कंबर को पकड़ा उसने, अब पकड़ने के बाद वापस ही नहीं आता। तो ये चीख के कह रहा भाई कि बह जाएगा, क्या हो गया तुझे, लेके आ जा। तो उसने यही बात कही कि हमको कंबल ने पकड़ लिया, हम कंबल पकड़ने आए थे, हमको कंबल ने पकड़ लिया। मालूम हुआ कि वो रीच था, कंबल नहीं था। वो दरिया में चला जा रहा था, बहा बहता हुआ। अब उसने जो हाथ मारा उस पर कंबल समझ कर उसने उसको पकड़ लिया। दुनिया कुछ इसी तरह की है कि आदमी जब उसके पीछे भागता है तो उसको पकड़ के ठीक कर देती है, आगे भागती है, और जब उससे इंसान भागता है तो उसके पीछे भागती है, उसके ग़ुलाम और लौंडी और खादिम बन जाती है। तो दुनिया का अल्लाह तबारक तआला ने निज़ाम रखा है इसलिए ताकि उसको आखिरत की खेती बनाए। अद्दुनिया मज़रअतुल आखिरा, ये दुनिया आखिरत की खेती है। ये दुनिया इसलिए नहीं है कि आदमी आला से आला महल बनाए और 10 की जगह 50 अपने फ्लैट हर शहर में बना ले। होता है ये, दौलतमंदों का मिराक होता है। और उसमें ये भी नहीं कि उसका किराया आए और उसका फ़ायदा हो, बस एक शौक़ होता है, हम जहाँ जाएँ हमें अच्छे से अच्छा मकान ठहरने के लिए मिले। 10 ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको मिराक कह सकते हैं। तो ये चीज़ें बहुत नुकसान पहुँचाती हैं। माल तो अल्लाह ने इसलिए दिया है कि आदमी खर्च करे। वातूहुम मिम्माल्लाहि लज़ी आताकुम, अरे दो इनको उस माल में से जो तुम्हें अल्लाह ने दिया, वो माल जो अल्लाह ने तुम्हें दिया उसमें से खर्च करो, दो। तुम समझते हो हम दे रहे हैं, तुम्हारा क्या है, कितने हाथ पाँव मारते रहते हैं कुछ नहीं मिलता उनको, और कितने हैं जो मिट्टी पे हाथ रख देते हैं तो मिट्टी सोना बन जाती। तो किसने दिया, अपनी मेहनत से तुमने हासिल किया, अल्लाह ने दिया। अब अल्लाह तबारक व तआला का जब हुक्म है तो अल्लाह के रास्ते में खर्च करो। क्यों खर्च करो, क्या किसी पे एहसान कर रहे हो, तुम अपने ऊपर एहसान कर रहे हो? अरे भाई तुम अपने ऊपर इसलिए एहसान कर रहे हो कि तुम्हारा दुनिया में निज़ाम ही यही है, पैसा लगाओ पैसा बढ़ाओ, यही करते हो ना। तो जब तुम अल्लाह के रास्ते में दे रहे हो तो इसलिए अपने ऊपर एहसान कर रहे हो कि तुम अपना पैसा बढ़ा रहे हो। एक दोगे कम से कम 10 तो मिलेगा ना, ये तो 10 कम से कम है। अल्लाह जब बढ़ाना चाहता है तो 700 गुना का भी जिक्र हदीसों में, और इला अज़ाफ़ मुज़ाफ़ा, जितना भी अल्लाह चाहे बढ़ाता चला जाए। तो हुस्न नीयत की बात है। अब तुम्हारे अंदर रियाकारी है तो एक भी मिलना मुश्किल। तुमने वो जो दाना डाला खेत में वो बर्बाद कर दिया, पैरों से रौन दिया उसको नीयत ख़राब करके, तुम्हें क्या मिलेगा? तुम इज्जत चाहते हो, किसी को देख तुम एहसान जताना चाहते हो? कुरान मजीद में साफ साफ कहा गया है ये सदका अल्लाह के कबूल नहीं है कि आदमी देने के बाद एहसान जताए, देने के बाद उम्मीद लगा के बैठे कि हमने तो बहुत सलूक किया उसके साथ, हमने तो हमेशा मदद की, उसको हमारी खिदमत करनी चाहिए, खिदमत के लिए मदद की थी, हो गया काम, किस्सा ख़त्म हुआ, कुछ नहीं मिलेगा वहाँ, तो ये तो बिज़नेस फेल हो गया भाई। आदमी तो माल बढ़ाता है ना, कैसे बढ़ेगा? हुस्न नीयत से बढ़ेगा। जितनी नीयत बेहतर से बेहतर होगी, आदाब का ख्याल होगा, उतना ही ज़्यादा उसमें इजाफा होता चला जाएगा, हज़ारों गुना बढ़ जाएगा। तो बिजनेस तुम दुनिया में करते हो, इससे अच्छा बिजनेस कौन है? तुम जी को मिन आज़ाब मिन अलीम, ऐसी तिजारत अल्लाह ने बताई जो अजाब से बचाए। तो यहाँ जो रिवायतें हैं और हदीस जो आयतें हैं उनमें यही बातें फरमाई गई, वमा अनफ़क़्तुम मिन शेइन फ़हुवा युख़लिफ़ुह, कि तुम जो भी खर्च करते हो तो ऐसा नहीं है कि ख़त्म हो जाता है, वो बदल छोड़ जाता है, वो बदल तो मिलेगा तुम्हें मरने के बाद, और यहाँ दुनिया में भी मिलता है। सदक़ात से अल्लाह का ग़ज़ब आदमी दूर करता है, अल्लाह राज़ी हो जाता है, उससे मुसीबतें टलती हैं, उससे बीमारियाँ टलती हैं, दुनिया में आदमी महफूज रहता है। बहुत से लोग चक्कर में रहते हैं, उनसे पूछो मियाँ पैसा क्यों जमा किया, अरे बीमारियाँ भी तो आती हैं, अब बीमारियाँ नहीं आती तो आ जाएंगी, अरे तुमने क्यों अल्लाह पे भरोसा नहीं किया, तो बीमारी आएगी तो हम खर्च करेंगे, तो बीमारी आएगी अब खर्च करो। अल्लाह के बंदे जो इसकी फ़िक्र में पड़ते ही नहीं, अल्लाह ताला उनका काम सब बना देता है, कोई मुश्किल नहीं होती। और तुम जो भी खर्च करोगे अल्लाह ताला खूब जानता है, ये नहीं है कि तुम ये समझ लो कि हमने कुएं में डाल दिया,
अब वो बेकार हो गया, कोई बेकार नहीं हुआ, अल्लाह के रास्ते में तुमने खर्च किया, अल्लाह उसको जानता। और ये आगे रिवायत जो है इससे एक बात ये भी मालूम होती है कि दूसरों को तवज्जो दिलानी भी चाहिए। आदमी के पास नहीं है, कोई बेचारा गरीब है, वाकईतन आपने देखा कि वो परेशान है, आपने किसी मालदार से कह दिया भाई देखो कि बहुत परेशान है, अगर तुम मदद कर सको तो कर दो, तो जितना वो देगा और उसको सवाब मिलेगा उतना ही बताने वाले को भी सवाब मिलेगा। उसने 10 लाख दे दिए, आपको बताने से 10 लाख का सवाब मिल गया। मंदल अला खैरिन फलहु मिस्लु अजरि फाइलिह, जो किसी खैर की रहनुमाई करता है तो काम जो करने वाला है खैर का उसको जो अजर मिलता है वही बताने वाले को भी अजर मिलता है। तो ये जो आगे रिवायत है उसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा चंदा फरमाया है, और ये रिवायत मुस्लिम शरीफ की है कि हम दिन के वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थे, कुछ लोग आपके पास आए बिल्कुल गोया के नंगे बदन, कुछ उनके ऊपर लिबास मामूली सा था बस, और चादरें अपने ऊपर डाले हुए थे, फाड़ कर गला बना कर फाड़ कर ऐसी डाल ली थी उन्होंने, कुछ था ही नहीं उनके पास, और तलवारें जो थी उनके पास वो लगाए हुए थे। अक्सर कबीले मुज़र से ताल्लुक़ रखते थे, इंतहाई फ़क्र व फ़ाक़ा उनके चेहरों से नुमाया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा तो आपका चेहरा मुबारक बदल गया, जब आपने उनका फ़ाक़ा देखा तो आप असर पड़ा उसका। बस आप घर में तशरीफ़ ले गए, फिर बाहर तशरीफ़ लाया तो बिलाल को हुक्म दिया, वक्त हो गया था, अजान दी, इकामत हुई, नमाज हुई, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीर फरमाई और ये फरमाया कि ऐ लोगो अल्लाह से डरो, जिसने तुमको एक अकेली जान से पैदा किया उससे उसका जोड़ा बनाया और दोनों के मिलने से दुनिया को मर्दों और औरतों से आबाद किया, अल्लाह से डरो जिसके नाम पर तुम एक दूसरे से सवाल करते हो और रिश्तेदारियों का भी ख्याल करो, अल्लाह तबारक तआला तुम्हारा निगरान। ये इशारा फरमाया आपने वहदत इंसानियत की तरफ कि देखो तुम्हारे ही तो भाई हैं ये, तुम सब एक माँ बाप के औलाद हो, देखो किस हाल में है ये। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और दूसरी आयतें पढ़ी। अब उसके बाद आपने गोया के अपील की कि देखो ये इस हाल में है, और यहाँ बाद बातों में आता है कि आपने उनसे कहा खड़े हो जाओ, वो सब खड़े हो गए, आरफ देखो किस हाल में है बेचारे, तो जो भी आदमी तआवुन कर सकता हो तआवुन करे। अब उसके बाद सहाबा तो हुक्म के बंदे थे, लोगों ने शुरू किया, कोई दीनार लाया, कोई दिरहम लाया, कोई कपड़ा लाया, कोई खाना लाया, कोई खजूर लाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बल्कि ये अपील फरमाई, अजीब बात है जो यहाँ कहा जाता है ना, दामे दिरहमे कदमे सुखने, जो हो सके खिदमत करो, बिल्कुल यही अंदाज है। आपने फरमाया कि लोगों को चाहिए कि सदका दें, दीनार से दें, दिरहम से दें, कपड़े से दें, खाने से दें, खजूर से दें। यहाँ तक फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चाहे खजूर का टुकड़ा ही क्यों ना हो, जिसके पास जो भी है वो लेकर आ जाए, इससे बढ़कर चंदे की अपील क्या होगी। बस उसके बाद काम शुरू हो गया। एक साहब अंसारी एक साहब बड़ा थैला लेकर आए, उनसे उठ नहीं रहा था, बल्कि उठा नहीं पाए, वो रखना पड़ा उनको, फिर वो पकड़ा के ले आए। अब उसके बाद तो बस तांता बन गया, कोई कपड़ा ला रहा है, कोई खाना ला रहा है, यहाँ तक के दो ढेर हो गए, एक खाने का ढेर, एक कपड़े का ढेर। और मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर को देखा कि ऐसा चमक रहा था खुशी में, जैसे कि उस पर सोने का पानी फेर दिया गया। अब फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इस्लाम में कोई अच्छा तरीक़ा इख्तियार करता है तो उसको उसका सवाब भी मिलता है, और उसके बाद उसको देखकर जो लोग भी अमल करते हैं उन सब का सवाब उसको मिलता है, और बाद में काम करने वालों के अजर में कोई कमी करके इनको सवाब नहीं मिलता, उसको पूरा सवाब मिलता है, इनको भी पूरा का पूरा सवाब मिलता है, और जो कोई बुराई इस्लाम में डाले तो उसको गुनाह होगा, और उसको देख कर जो बुराइयाँ अख्तियार करेंगे उनका भी गुनाह इस बुराई को आम करने वाले के सर जाएगा, और ये नहीं होगा कि उनके गुनाहों में कमी करके इसको गुनाह इसके सर डाला जाए, उनको जो गलती उन्होंने की है वो गुनाह उनको मिलेगा।
और ये जो गलती कर रहे हैं इनको उसका गुनाह होगा। यानी जितने भी गलती करने वाले हैं इन तमाम गलती करने वालों का भी इसको गुनाह होगा जिसने के कोई बुरा तरीका शुरू किया। फरमाया कि तुम्हें कौन ऐसा है कि उसके वारिस का माल उसको ज़्यादा अच्छा लगता। तो लोगों ने कहा अल्लाह के रसूल हमें तो अपना माल ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आपने फरमाया कि उसका माल तो वही है जो उसने भेज दिया अल्लाह के रास्ते में दे दिया या इस्तेमाल कर लिया किसी हद तक, वो तो उसका माल है। वह माल वारिस ही माखरा, और जो रह गया वो उसका कब हुआ, अभी आँख बंद हो जाएगी तो उसके वारिस का माल हो जाएगा वो। तो गोया कि इसमें आपने तलकीन फरमाई कि चाहिए कि आदमी अल्लाह के रास्ते में देता रहे। फरमाया कि इब्ने आदम जो जायद है तुम खर्च कर दो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है, और अगर तुम रोक के रखते हो तो अच्छा नहीं है। वाला तुलाम अला कफाफिन, बकदर ज़रूरत जो तुम रोकते हो उस पर कोई मलामत नहीं, ठीक है। वब्दा बिमन तऊल, लेकिन तुम पर लाजिम है कि जो तुम्हारे दस्त निगर हैं, जिनकी तुम्हारी ज़िम्मेदारी है, जिनकी तुम्हारे ऊपर, पहले उन पर खर्च करो। वालदों का अजीब मिजाज होता है कि अपने घर वालों का ख्याल नहीं करते और दुनिया में बांटते फिरते हैं, ये भी अच्छी चीज़ नहीं। घर वालों का पहला हक है उनकी ज़रूरियात पूरी हो जाएँ, तायुशात की बात नहीं, लेकिन ज़रूरियात उनकी पूरी हो जाएँ, अब उसके बाद आदमी खर्च करता रहे आगे बढ़ जाए। तो पहला जो हक है वो करीब तर जो हो उसका हक है, और बाद रिवायतों में उसकी तफसील है कि एक ही दिन आ रहा तो मैं क्या करूँ, अपने ऊपर खर्च करो, फिर एक मजीद आए तो क्या करूँ, अपने घर वालों पर खर्च करो, ये तरतीब है। जो ज़्यादा से ज़्यादा करीब हो सबसे पहला उसका हक है, और उसके बाद ऐसे ही दर्जा बदल जाए। हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मुझसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ला तू की फयू का अलै, बांध बांध के मत रखो, सेंत सेंत के मत रखो, तो नतीजा ये होगा कि तुम्हें भी फिर हिसाब कर कर के मिलेगा। और बाद रिवायतों में इस तरह भी है कि खूब खर्च करो, खूब लुटाओ, और शुमार कर कर के मत दो तो तुम्हें भी शुमार कर कर के मिलेगा, और सेंत सेंत के मत रखो तो तुम्हें भी ऐसा ही सेंत सेंत के मिलेगा। अल्लाह ताला तो बेहिसाब देने वाला है, लेकिन बंदा अगर रोक रोक के रखता है तो अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ से भी बंदिश हो जाती है, फिर उसमें बरकत नहीं होती। फरमाया कि पूछा गया अल्लाह के रसूल कौन सा सदक़ा अजर के एतबार से बढ़ा हुआ है, तो आपने फरमाया कि तुम इस हाल में सदक़ा करो कि तुम सेहतमंद हो और तुम्हारे अंदर हिर्स भी है और फ़ख्र का डर भी है और मालदारी की उम्मीद लगाए बैठे हो कि अभी एक फ्लैट है अब दो हो जाएंगे, तो ये उसके बाद तुम जो खर्च कर रहे हो ये अफजल खर्च, आला तरीन खर्च। ये नहीं कि आराम से बैठे रहो और जब जान निकलने को आ जाए तो कहो फलां को इतना दे देना, फलां को इतना दे देना, फलां को इतना दे देना, वक़्त कहाँ ना ली फलां, अब क्या तुम बोल रहे हो, तो फलां का हो गया वो, आंख बंद हुई नहीं कि जो वरसा हैं वो तुम्हारा माल, तुम्हारे माल के मालिक होंगे, तुम्हारा कुछ नहीं। तो जब तुम सेहतमंद हो और तुम्हें थोड़ा डर भी है कि दे देंगे तो गड़बड़ ना हो जाए, माल कम ना हो जाए, फिर देने में जो दिल दुखता है उसके बावजूद आदमी देता है तो उसका अल्लाह के अजर बहुत ज़्यादा है। हज़रत उकबा इब्न हारिस कहते हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे मदीने मुनव्वरा में असर की नमाज़ पढ़ी, आपने सलाम फेरा और तेज़ी से आप तशरीफ़ ले गए और लोगों के कांधों को फलांगते हुए अपने अजवाज मुतहरात के किसी हुजरे में तशरीफ़ ले गए। लोग घबराए कि आज हुआ क्या, इतनी तेज़ आप कभी तशरीफ़ नहीं ले जाते थे। फिर आप निकल के तशरीफ़ लाए तो आपने देखा कि लोगों को आपके तेज़ी से जाने की वजह से बड़ा ताज्जुब हो रहा है कि आप क्यों तशरीफ़ ले गए। तो आपने फरमाया कि मुझे अचानक याद आया कि मेरे घर में सोने का एक डला रखा है, कहीं से आया होगा सोने का टुकड़ा रखा है, तो मुझे ये नापसंद हुआ कि वो रोके रखे मुझे,
तो इसलिए मैं तेज़ी के साथ गया था कि मैं उसको तकसीम करने का हुक्म करूँ। ये मुझे अच्छा नहीं लगा कि वो वहाँ पर घर में रहे मेरे सोने का टुकड़ा, तो मैंने थोड़ी देर भी उसका बाकी रहना गवारा नहीं किया। मैं तेज़ी के साथ गया ताकि मैं उसको तकसीम करने का हुक्म दे दूँ। उसके बाद एक रिवायत है, जिस तवील रिवायत है, जिसमें यह है कि एक शख्स ने ये नियत की, इरादा किया कि मैं सदका करूँगा। अब वो रात को निकला सदका लेकर और किसी चोर को सदका दे आया। सुबह चर्चा हुआ कि आज तो अजीब बात है, चोर को सदका मिला। तो उसने कहा, या अल्लाह तारीफ़ तेरी है, अब मैं फिर सदका करूँगा। अब वो सदका लेकर निकला तो किसी जानिया को दे आया। फिर चर्चा हुआ कि एक जानिया को सदका मिला रात में, या अल्लाह तेरी तारीफ़ है कि मैं इसको सदका दे आया, अब मैं फिर सदका करूँगा। अब वो सदका देने के ही निकला तो एक मालदार को दे आया। फिर सुबह चर्चा हुआ कि एक मालदार को सदका मिला, तो उसने कहा, ए अल्लाह मैंने चोर को दे दिया, मैंने जानिया को दे दिया, मैंने मालदार को दे दिया, ये अजीब मेरे लिए मुश्किल। फ़ाउतिया, अल्लाह ने किसी फरिश्ते को भेजा तो उसने उससे आकर कहा कि तुमने जो चोर को सदका दिया, हो सकता है कि अपनी चोरी से बाज आ जाए। तुम ये मत समझो कि तुम्हारा सदका रायगा गया। तुमने जो चोर को सदका दिया, हो सकता है चोरी से बाज आ जाए। तुमने जानिया को सदका दिया, हो सकता है कि अपनी बुराई से तौबा कर ले, पाक दामन हो जाए। और तुमने गनी को, मालदार को सदका दिया तो हो सकता है कि उसको उसको इबरत हासिल हो, उसको इबरत हासिल हो कि देने वाले सदका दे रहे हैं और मैं मालदार, तो हो सकता है कि अल्लाह ने उसको जो दिया है वो भी खर्च करे। तो आदमी सही नियत के साथ खर्च कर रहा है तो अल्लाह क्या उसका अजर मुतय्यन, ज़्यादा उसमें हेर फेर में पड़ने की ज़रूरत भी नहीं। हज़रत मामा रहमतुल्लाह अलैह का मामूल था, लोग आते थे हज़रत दे दिया करते थे। तो बाद ऐसे लोग भी ले जाते थे जिनके बारे में हमको पता था कि ये लोग ऐसे ही हैं, गड़बड़ है। तो हमने एक दफ़ा हज़रत से कहा कि हज़रत आप ऐसे लोगों को भी दे देते? तो हज़रत ने फरमाया कि उनका अमल उनके साथ, मेरा अमल मेरे साथ। भाई वो जो कर रहे हैं मुझे नहीं मालूम, मैं तो सदका दे रहा हूँ, दे रहा हूँ, किसको दे रहा हूँ? मैं जो दे रहा हूँ मेरा अमल मेरे साथ, वो जो कर रहे हैं उनका अमल उनके साथ। तो इसमें ज़्यादा चक्कर में पड़ने की भी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, अच्छे लोगों को देना ज़्यादा बेहतर है, लेकिन कोई ज़रूरतमंद आया है तो आदमी दे सकता है। अजीब क़ाम अजीब हक़ुल लिस्साइल वल महरूम, मांगने वाले का भी हक़ है और महरूम का जिक्र अलग है जो वाकई ज़रूरतमंद है। इससे पता चलता है कि मांगने वाला आया है तो उसको भी कुछ ना कुछ दे देना चाहिए, चाहे थोड़ा दे दे आदमी। हाँ बिल्कुल, अब जो पेशा लोग बना लेते हैं और एक मुसीबत आ जाती है, आप जैसे सफ़रों में जाते हैं और वहाँ छोटे छोटे बच्चों को लोगों ने लगा रखा है पेशे में, लपट जाते हैं, दे दो दे दो, और एक को आपने दे दिया बस भीड़ इकट्ठा हो जाए। अब ऐसी जगहों पर ज़ाहिर आदमी क्या करे, लेकिन ऐसे आम तौर पर कोई मांग रहा है और ज़रूरतमंद हो सकता है तो उसको दे देने में कोई हर्ज। वाखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह।